हाँ तो भाई सैमसंग वाले बोलते हैं कि हमारा गैलेक्सी S24 अल्ट्रा दुनिया का सबसे बेस्ट कैमरे वाला मोबाइल है, और गूगल वाले भी यही बोलते हैं कि पिक्सल 8 प्रो बेस्ट कैमरे वाला मोबाइल है, और यहाँ तक कि एप्पल वाले भी यही बोलते हैं कि आईफोन 15 प्रो मैक्स दुनिया का सबसे बेस्ट कैमरे वाला मोबाइल है। लेकिन भाई ये सारी बातें बिल्कुल गलत है। अरे भाई यहाँ मत करो, सच बता रहा हूँ, ये मोबाइल दुनिया के सबसे बेस्ट कैमरे वाला मोबाइल नहीं है, बल्कि कोई और है। तुम्हें कैसे पता चला? भाई मुझे सब पता रहता है। तो भाई ये है दुनिया का सबसे बेस्ट कैमरे वाला मोबाइल, जो कि इन सभी मोबाइलों का बाप है। इस मोबाइल के रियर में 3 कैमरे का सेटअप है, 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 180 मेगापिक्सल का